हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं बात करने वाला हूँ लॉजिटेक K845 मैकेनिकल कीबोर्ड के बारे में। तो फ्रेंड, जो फुल साइज कीबोर्ड है उसके अंदर हमें इंक्लूड इस नंबर पैड, ऑप्टिमाइज्ड फुटप्रिंट, कर्व्ड प्रोफाइल, नेचुरल टाइपिंग पोजीशन फॉर लॉन्गर जैसे फीचर्स हमें देखने को मिलेंगे। और फ्रेंड, इसके अंदर हमें कोडेड कीबोर्ड, मिनिमाइज डिजाइन, मल्टीपल मैकेनिकल स्विच ऑप्शन एंड ब्राइट व्हाइट बैकलाइट। और फ्रेंड, इसके अंदर हमें 5 डिफरेंट स्विचेस इंक्लूडिंग रेड लाइनर, MX रेड एंड ब्लू स्विच, 5 पैटर्न ऑफ बैकलाइट कीज जैसे फीचर्स हमें देखने को मिलेंगे। तो फ्रेंड, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और फ्रेंड ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए।